वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू फ्रेंड्स। आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं 29 अगस्त यानी 29 अगस्त के मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को। तो फ्रेंड्स सेशन को बिना स्किप किए एंड तक देखिए क्योंकि आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन है हमारा कि मोबाइल एप्लीकेशन जन औषधि सुगम किस मंत्री ने लॉन्च किया है। तो फ्रेंड्स यह जो है एक मोबाइल एप्लीकेशन है जन औषधि सुगम, ये किस मंत्री ने लॉन्च किया है। तो यह किया है केमिकल एंड फर्टिलाइजर मिनिस्टर यानी कि रसायन तथा उर्वरक मंत्री ने। और हमारे देश के अभी रसायन तथा उर्वरक मंत्री कौन है, तो यह है DV सदानंद गौड़ा। ये ऐप के बारे में बता दूं कि ये जो ऐप है वह लोगों को जन औषधि, जेनेरिक मेडिसिन तथा दुकानों को खोजने में सक्षम बनाएगा। हमारे जो देश के रसायन तथा उर्वरक मंत्री DV सदानंद गौड़ा हैं, उनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है वो है बेंगलोर नॉर्थ। और इनके बारे में एक और बात बता दूं कि यह कर्नाटक के 20वें CM भी रह चुके हैं। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि इंडिया की पहली महिला फ्लाइंग यूनिट कमांडर कौन बनी है। या जो भी है यह भारत की पहली महिला फ्लाइंग यूनिट कमांडर बनी है। तो यह कौन है, तो इनका नाम है शैलजा धामी। यह जो है यह भारतीय वायुसेना की विंग कमांडर है। विंग कमांडर S धामी हिंडन एयरबेस पर चेतक हेलीकॉप्टर की एक यूनिट की फ्लाइट कमांडर की जिम्मेदारी संभालेंगी। वायुसेना की कमांड यूनिट में फ्लाइट कमांडर का जो पद होता है वह दूसरे स्थान का पद है। मैं आप लोग को बता दूं कि भारतीय वायुसेना में पहली बार जो महिलाओं को शामिल किया गया था वह किया गया था 1994 में। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि किस IPS ऑफिसर को तेनजिंग नोर्गे नेशनल साहसिक कार्य पुरस्कार 2018 दिया जाएगा। तो वह IPS ऑफिसर कौन है, तो वह जो IPS ऑफिसर है वह है अपर्णा कुमार। इन्हें ही तेनजिंग नोर्गे नेशनल साहसिक कार्य पुरस्कार 2018 दिया जाएगा। अपर्णा कुमार जो है वो भारत की ऐसी पहली IPS ऑफिसर है जिन्हें राष्ट्रीय साहसिक कार्य के लिए देश का यह सर्वोच्च पुरस्कार दिया जा रहा है। यह जो सम्मान है उन्हें राष्ट्रीय खेल दिवस के मौके पर 29 अगस्त 2019 को राष्ट्रपति भवन में एक समारोह में दिया जाएगा। और अपर्णा कुमार के बारे में एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं कि यह जो है यह साउथ पोल पर पहुंचने वाली पहली महिला IPS है। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वह है कि किस स्टेट गवर्नमेंट ने स्कूल के छात्रों के लिए 24/7 शिक्षा चैनल लॉन्च किया है। यह जो स्टेट गवर्नमेंट है इन्होंने स्कूल के छात्रों के लिए 24/7 यानी कि वीक के 7 दिन 24 घंटे एक शिक्षा चैनल लॉन्च किया है। तो यह जो स्टेट गवर्नमेंट है वह है तमिलनाडु। तमिलनाडु की सरकार ने स्कूल के छात्रों के लिए 24/7 शिक्षा चैनल लॉन्च किया है। यह जो है यह स्कूल शिक्षा विभाग की एक योजना है। और चैनल का नाम क्या होगा, तो चैनल का नाम जो है वह है कालवी थोली कच्ची और इंग्लिश में इसका नाम है एजुकेशन TV। अब हम लोग तमिलनाडु के बारे में कुछ जान लें। तो तमिलनाडु के जो CM है वह है K पलानीस्वामी और इनकी जो पार्टी है वो है AIADMK। यहाँ के जो गवर्नर है वो है बनवारीलाल पुरोहित। तमिलनाडु की जो कैपिटल है वो है चेन्नई और यहाँ की लार्जेस्ट सिटी भी चेन्नई है। यह जो बना था स्टेट वह बना था 1 नवंबर 1956 को। और यहाँ जो डिस्ट्रिक्ट की संख्या है यानी ये टोटल जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे वह है 37 यानी कि 37। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस स्टेट गवर्नमेंट ने आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग को 10% आरक्षण देने का फैसला किया है। तो वह कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिन्होंने आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग यानी कि इकोनॉमिक वीकर सेक्शन को
10% आरक्षण देने का फैसला किया है। तो फ्रेंड्स वह जो स्टेट गवर्नमेंट है वह है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की सरकार ने EWS यानी कि इकोनॉमिक वीकर सेक्शन को 10% आरक्षण देने का फैसला किया है। छत्तीसगढ़ के जो अभी CM है वो हैं भूपेश बघेल। यहाँ की गवर्नर है अनुसुईया उइके। छत्तीसगढ़ जो राज्य बना था 1 नवंबर 2000 में। यहाँ का कैपिटल है रायपुर और यहाँ की लार्जेस्ट सिटी भी रायपुर ही है। और यहाँ की जो डिस्ट्रिक्ट की टोटल संख्या है वह है 27। अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस स्टेट ने हिम्मत प्लस ऐप पर QR कोड योजना शुरू किया है। तो कौन सी स्टेट है जिसने हिम्मत प्लस ऐप पर QR कोड योजना को शुरू किया है। तो फ्रेंड्स वह जो स्टेट है वो है न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली स्टेट ने हिम्मत प्लस ऐप पर QR कोड योजना को शुरू किया है। और यह जो शुरू किया है दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल ने। यह जो मोबाइल ऐप है यह दिल्ली पुलिस द्वारा महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए लॉन्च किया है। अब दिल्ली के जो CM है वो है अरविंद केजरीवाल। और दिल्ली जो भारत की कैपिटल बनी थी वह बनी थी 13 फरवरी 1931 को। यहाँ पे जो टोटल डिस्ट्रिक्ट है वह है 11। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि ATM निकासी के लिए OTP सुविधा किस बैंक ने शुरू किया है। यह मैं बता दूं कि यह जो सुविधा है OTP सुविधा यह इस तरह की पहली सुविधा है जिसे बैंक द्वारा शुरू किया गया है। और यह जो बैंक है यह एक सरकारी क्षेत्र की सार्वजनिक क्षेत्र की बैंक है। तो फ्रेंड्स यह जो बैंक है वह है कैनरा बैंक। कैनरा बैंक ने ही ATM निकासी के लिए OTP सुविधा शुरू की है। ATM निकासी के लिए यह जो सुविधा है यह भारत की पहली ऐसी सुविधा है। कैनरा बैंक के जो चेयरमैन है वो है श्री TN मनोहरन। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बेंगलोर में। इसके जो MD तथा CEO है वो है RA शंकर नारायण। यह जो बना था यह बना था मैंगलोर में जो कर्नाटक में है 1906 में। और इसका जो राष्ट्रीयकरण हुआ था वो हुआ था 1969 में। इसका इस बैंक का जो टैगलाइन है वो है टुगेदर वी कैन। अब ATM का जो फुल फॉर्म होता है वह होता है ऑटोमेटिक टेलर मशीन। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि डिजिटल कंपनी पेटीएम ने किन्हें कंपनी के वित्तीय सेवा व्यवसाय यानी कि फाइनेंशियल सर्विस बिजनेस में चेयरमैन नियुक्त किया है, वह कौन है। तो मैं बता दूं कि वह जो है एक पूर्व गोल्ड मेडलिस्ट भी रह चुके हैं। तो उनका जो नाम है वह है अमित नैयर। यह कंपनी में ऋण देने, बीमा, धन प्रबंधन जैसे वित्तीय सेवाओं के व्यवसाय को संभालेंगे। फ्रेंड्स पेटीएम के जो संस्थापक हैं वह है विजय शेखर शर्मा और इसके CEO हैं रेणु सेट्टी। पेटीएम का जो हेडक्वार्टर है वो है नोएडा उत्तर प्रदेश में। और पेटीएम जो बना था तो यह बना था 2010 में। अगला क्वेश्चन है हमारा कि 45वें वर्ल्ड स्किल कजान कंपटीशन जो 2019 में हुआ है में इंडिया ने कितने मेडल्स जीता है। तो 45वें वर्ल्ड स्किल कजान कंपटीशन 2019 में इंडिया ने 4 मेडल जीता है, जिसमें 1 गोल्ड, 1 सिल्वर तथा 2 ब्रॉन्ज यानी कि कांस्य मेडल हैं। मैं बता दूं कि यह जो प्रतियोगिता हुई है यह हुई है रूस में। और इसमें किन्होंने कौन कौन सा मेडल जीता है, तो इसमें वाटर टेक्नोलॉजी में एस अश्वथा नारायण ने गोल्ड जीता। वेब टेक्नोलॉजी में प्रणब नुटुलापट्टी ने सिल्वर जीता तथा संजय प्रामाणिक तथा श्वेता रतनपुरा ने ज्वेलरी एंड ग्राफिक डिज़ाइन टेक्नोलॉजी में ब्रॉन्ज यानी कि कांस्य मेडल जीता है। बात आती है रूस की, तो रूस के जो प्रेसिडेंट है वो है व्लादिमीर पुतिन। यहाँ की जो कैपिटल है वो है मॉस्को। यहाँ की बिगेस्ट सिटी भी मॉस्को है। यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो है रशियन रूबल। और यहाँ के जो PM है वो है दमित्री मेदवेदेव। आई होप ये क्लियर हो गया होगा।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है हमारा कि इंडियन फॉरेन मिनिस्ट्री यानी कि भारत के विदेश मंत्रालय ने यूएई में भारत का अगला राजदूत किन्हें नियुक्त किया है। तो यूएई में भारत के अगले राजदूत कौन होंगे? तो उनका नाम है पवन कपूर। यही यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात में भारत के अगले राजदूत होंगे। इन्हें भारत सरकार ने 28 अगस्त 2019 को यूएई का अगला राजदूत नियुक्त किया है। ये 1990 कैडर की आईएफएस ऑफिसर नवदीप सिंह पुरी का जगह लेंगे। पवन कपूर जो है यह भी 1990 बैच की आईएफएस ऑफिसर हैं। इन्होंने 2010 से 2013 तक इंडिया के विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव के रूप में भी काम किया है। अब हम लोग यूएई के बारे में कुछ जान लें। तो यूएई जो है इसका पूरा नाम यूनाइटेड अरब अमीरात है। इसकी जो कैपिटल है वो है अबू धाबी। यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो है दिरहम। यहाँ की लार्जेस्ट सिटी है दुबई तथा यहाँ के जो अभी प्रेसिडेंट हैं वो है खलीफा बिन जायद अल नहयान। आई होप फ्रेंड्स ये सेशन आप लोगों ने एंजॉय किया हो। ये सेशन आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर ये सेशन को पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और जो लोग नए हैं उस चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू।